आज हम लोग के पास आया हुआ है सुजुकी एक्सेस 125। इसका इंजन ऑयल चेंज करना है। इंजन ऑयल चेंज करने के लिए इसका 17 नंबर का बोल्ट खोल दिए, फिर इसे अच्छे से टाइट कर देने से बीट हैंडल से टाइट करने के बाद इसमें जाएगा फुल्ली सिंथेटिक कैस्टोर का एक्टिव 800 ml। इसका भी सील तोड़ करके इसका ऑयल गेज खोल देंगे। ऑयल गेज खोलने के बाद इसमें डालेंगे इंजन ऑयल। इंजन ऑयल डाल दिए। अब इसका ओरिंग भी चेंज कर दिए ताकि इंजन ऑयल ना लीकेज हो। 2-3 सर्विस में चेंज कर देना चाहिए। अभी गाड़ी पूरा रेडी हो गया, खाली ओनली इंजन ऑयल डालना था। तो कस्टमर को अभी हैंड ओवर कर देते हैं। बाय।